ये क्या है? हम लोग ने ना एक हफ्ते से इसके लिए एक हफ्ते से प्लान बनाए थे हम लोग ने। आज हमारा भाई सीट हमको बना के खिलाने वाला है। गाइस पाकिस्तान के लिए रेडी है हम। उड़ा देंगे हम। एक बार खाली इंडियन आर्मी बोल दे। अब दिख रहा है ना कुछ दमदार। सो ऑल राइट, हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ समीर जीएस व्लॉग और हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। और अभी शाम के बज रहे हैं 4:10 और मैं जा रहा हूँ अपने दोस्तों के पास। जैसे हम लोग का एक प्लान है वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। और अब तो गाइस अपने भाई लोग आ चुके हैं। सो अभी हम लोग निकलते हैं यहाँ से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लोग नीचे से गए, मैं ऊपर से जा रहा हूँ। लुक एट द व्यू, कितना ही खूबसूरत लग रहा है दिन में। देखो सामने पहाड़। और ये ग्लव्स इग्नोर करना, ये मैंने काट दिए है। डेली यूज़ वाले ग्लव्स पहन के आए हुआ आज। और भाई साहब क्या वाइब आ रही है एकदम। सो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, मैं आप लोगों को बता दूं कि हम 3 आवारा जा रहे किधर है। हम लोग जा रहे हैं भाई अपने सिद्धेश भाई के फार्म हाउस। और आज है संडे राइड भी हो जाएगी हमारी। और हम लोग वहाँ जाके बहुत अच्छी चीज़ करने वाले हैं, जो कि मैं आपको एंड में दिखाऊंगा। क्योंकि अभी तो हम लोग जा रहे हैं घर पे उसके। और वहाँ जाके जैसा सेटअप रहेगा आप लोग को बताता हूँ। प्लान कैसा बना, कल रात हम लोग सैटरडे के दिन नाइट में मिले थे सब फ्रेंड लोग अपना काटा रोड पे। तो हम लोग ने प्लान बनाया कि मुंबई में अच्छी बारिश हो रही है तो क्यों ना हम लोग चलते हैं सिड के घर पे और संडे नाइट आउट मारेंगे वहाँ पे। फुल नाइट में एंजॉय करेंगे, बॉन फायर वगैरह करेंगे। तो सब बोले चलो चलते। मेरे साथ कौन कौन है? मेरे साथ है सलीम, सिड के डैड और सिड, और तुम्हारा भाई समीर जीएस। और काफ़ी मज़ा आ रहा है गाइस। चलो आप लोग एक चीज़ बताओ, ये जो टायर के बाहर ये जो ट्यूब लटक रहे, ये क्यों लगाते हैं ये लोग? अगर आप लोग को पता है तो कमेंट करके बताना, और नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। देखो यहाँ ट्यूब लगे है तो ये टायर एकदम क्लीन दिख रहा है, और यहाँ पे ट्यूब नहीं है तो एकदम डर्टी दिख रहा है। ट्यूब लगने की वजह से क्या होता है ना, ट्यूब बार बार है ना उसे टकराता है और वो उसको ना पूरा क्लीन कर देता है टायर को, तो नए दिखते हैं टायर। ये भी एक जुगाड़ है। 2 दिन मुंबई में जो बारिश गिरी है गाइस, मौसम 2 दिन इतना अच्छा रहा, ऐसा लग रहा भाई परमानेंट बारिश आ गई है। लेकिन 2 दिन के बाद बारिश ख़त्म। लेकिन ये अच्छा हुआ, बारिश गिरने से सारे जो पेड़ गंदे हो गए थे ना पूरे ग्रीन हो गए, एकदम पूरे क्लीन हो गए। और अभी देखो ग्रीनरी दिख रही है। और बस अगले महीने जून, उसके बाद सीधा बारिश चालू, फिर मिलेंगी एक से एक राइड। हम लोग 15-20 दिन पहले आए थे यहाँ पर, इतनी ग्रीनरी नहीं थी जितनी अब देखने मिल रही है। सिर्फ वो 2 दिन की बारिश में इधर भी बारिश हुई है। और भाई क्या सही लग रहा है देखने में अभी, ग्रीन एकदम। अब आँखों को थोड़ी ठंडक मिल रही है। वो देखो गाइस, वहाँ सामने जा रही है ट्रेन, और नीचे क्या ही खूबसूरत लग रहा है खेती। और ब्रिज पे हम लोग अभी तक हम लोग ने 60 किलोमीटर कवर कर लिए हैं। और टाइम हो रहा है 5:40 और सनसेट भी होने वाला है। इस माइक के वॉइस कैसी आ रही है आपने कमेंट करके बताया नहीं मुझे। काफ़ी बेटर अच्छी आ रही है इसकी आवाज़। विंड बहुत है यार बाहर, बहुत हवा चल रही है। कहते इस होटल पे वड़ा पाव वगैरह खाए और चाय पिए। सो अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। ये खड़ी है अपनी बीस्ट, और सामने का वेदर काफ़ी अच्छा लग रहा है। गाइस अभी हम लोग ने 90 किलोमीटर कवर कर लिया और टाइम हो रहे हैं 6:40। सही टाइम से हम लोग पहुंच गया, खाली 10 किलोमीटर और रह गया है। और उसके बाद मस्त मज़े करेंगे। कितना खूबसूरत वेदर है देखो। सो अभी यहाँ से जाएंगे सिड भाई के घर पे।
और ये है कुछ 6-7 किलोमीटर का रास्ता है अंदर से, और वही एक फाटक क्रॉस करना पड़ेगा अपने को। देख लेता हूँ, ट्रेन इधर नहीं है, इधर नहीं है। ओ लास्ट टाइम हम लोग जब आए थे तो अंधेरा था एकदम। भाई बारिश में ना कभी सांप यहाँ से निकलते, कभी यहाँ से निकलते, सिड बता रहा था। गाइस अभी 7:10 हो रहे हैं और यहाँ का माहौल देखो कैसा हो गया एकदम। मौसम ऐसा हो गया है जैसे भाई 100% रात में बारिश होने वाली है यहाँ पे। अगर हो गई तो भाई मज़ा आ जाएगा, लेकिन जो प्लान हम लोग ने बनाया है वो हमारा प्लान चौपट ना हो जाए, बारिश हो गई तो। वो देखो सामने येलो वाला है भाई सीढ़ का घर, और यहाँ लेफ़्ट साइड राइट साइड में कुछ भी नहीं है। इधर आएगा मजा वीडियो। भाई साहब क्या सुकून है इधर। हाँ फुल ऑफ रोडिंग ऑफ रोडिंग ऑफ रोडिंग ऑफ रोडिंग। पहुंच चुके हैं अपन अपने डेस्टिनेशन पे। सो फाइनली गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं अपने भाई सेठ के फार्म पे, जैसा कि आप लोग मेरे पीछे देख सकते हो। और भाई क्या ही सुकून मिल रहा है इधर आके, एकदम सन्नाटा। आवाज़ सुनो, झिंगुर की आवाज़ आ रही रहेगी। अपना भाई सलीम भी अपने साथ है। और भाई आज तुम लोग मोटो ब्लॉग नहीं कर रहे, कैसा लग रहा है जरा बताओ। मतलब मुझे लाइफ में एक बार ऐसा एक्सपीरियंस चाहिए था कि मतलब हम लोग राइड पे जाए बट क्या बोलते ब्लॉग ना करे, तो वो एक्सपीरियंस लेने के लिए आज फर्स्ट टाइम हम लोग क्या बोलते कोई राइड पे ब्लॉग नहीं कर रहे हैं। और भाई सही बोलूँ ना, आप जब मोटो ब्लॉग नहीं करते ना तो आपको दुनिया अलग तरीके की दिखती है और भी खूबसूरत दिखती है। लेकिन आज जो स्पेशल काम है वो बताओ, क्या करने आए हम लोग? आज भाई वो बताएंगे नहीं, करके दिखाएंगे आपको। अभी थोड़ा सा आराम करो, सब्र करो। अभी हम लोग भी अभी पहुंचे, जस्ट थोड़ा रेस्ट लेते हैं, कपड़े चेंज करते हैं, उसके बाद फुर्सत में क्या कर रहे हैं सब दिखाएंगे, टेंशन मत लो। आज की रात भाई धमाल है एकदम। संडे नाइट है ना, आज एड़े चाले हो ही जावे। अरे आज तो दिल खुश हो जाएगा। तो चलो मिलता हूँ फ्रेश होके आपको। सो गाइस आपको एक ऐसी चीज दिखाता हूँ अभी जो अपना भाई सलीम कर रहे है। देखो ये क्या है भाई, ये ना यही आज की रात को क्या बोलते रंगीन बनाएगा भाई। इसके लिए भाई हम लोग ने ना एक हफ्ते से प्लान बनाए थे। हम लोग ने बॉन फायर करके तंदूरी बनाएंगे। अरे बताना नहीं था। बता दिया अभी। मस्त अभी चिकन को क्लीन करेंगे। फटाफट काटो दो ये निकालो भाई। ये हमारे शेफ आज हमारा भाई सेठ हमको बना के खिलाने वाला है चिकन तंदूरी। फुल चिकन ग्रेवी, फुल चिकन तंदूरी, और क्या खाना लाला तुमको दिमाग तो गाइस हमारा पोटा भी रेडी। पोटा है ना ये? यस। और ये अपना पूरा तंदूर का आइटम। और ग्रेवी वाला आइटम किधर है? इधर। ग्रेवी वाला उधर है। 3 आइटम बनने वाले हैं। और अब भी तुम्हारा भाई मस्त नहा के शावर लेके आया, एकदम फ्रेश वाइब आ रही है। सलीम भाई तो कैसा लगा है तुम्हारे को चिकन वगैरह क्लीन करके? अरे पहले भी कर चुके अपन भाई। कहाँ पर किए? अरे अपना क्या बोलते 11 से 9 तक अपना दुकान खुली रहती है ना। कौन सी? उधर काम करते हैं 11 से 9 कौन सी वाली दुकान? कसाईवाड़ी, पतली गली। कुर्ला कसाईवाड़ा? पतली गली है ना पेड़ के नीचे। मालूम मेरे को तो नहीं मालूम।
गाइस मेरे को तो नहीं मालूम, अगर आप लोग को मालूम है तो कमेंट करके बता दो। अपना जो राइड का खर्चा उधरी से निकलता है ना। बहुत बिल्ला दे दिया भाई। जोकता भाई। आज अपने भाई लोग कुछ अलग ही रोल दे रहे ले एकदम। तो चलो। सो गाइस अभी फिलहाल के लिए कैमरा यहाँ पर छोड़ के रखा है। अच्छा कैमरा है डीजे, सोच रहा हूँ ले लो। सो देख सकते हैं अपन ने मैरिनेशन वाला काम पूरा कर चुका है। तो अभी चोमो का काम बोलते हैं। हाँ वाह वाह भाई वाह भाई, और 2 चेयर लेकर जाओ, भग के जाओ। चलो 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 भाई एक ही तो बोले फटफट फटफट, नहीं और 2 फटफट जाके लेके आओ। मेरे से काम करवा। हाँ तो कराएगा ना भाई, चिकन अपन ने बनाएगा थोड़ा बहुत तो बैठने वाला काम भी तो नहीं कर रहा। एक पानी का बॉटल भी लेके आ जाओ भाई। जस्ट जोकिंग है, सब काम आधा कर रहा हूँ। हाँ छोटू, चिकन का खुशबू आ रहा है, तेरे को मालूम पड़ रहा है मेरे को, तो मिलने नहीं वाला अभी। चलो चलो गो। क्या भाई अकेले खा रहा हूँ ना, चूड़ा मेहनत करके तक बातें लगे उस पर। बारिश का मौसम है भाई, फिलहाल के लिए गाइस बारिश होने वाला है और मैं चूड़ा खा रहा हूँ भाई। आज 3 लोग की 3 कुर्सी आ चुकी है। 3 लोग की 3 कुर्सी आ चुकी है गाइस। ला जा, पानी किधर से लाऊं? फ्रिज में जाओ। अरे भाई बहुत काम दे रहे यार तुम। भाग के जा, नहीं मोटे मेरे को मस्ती कर। क्या भाई कैरी खा रहे, पूछ रहे भी नहीं। हाँ पूछो तो। खाने का टाइम पे बात नहीं करते। कुछ गड़बड़ है क्या? ओ समीर भाई कैरी खा रहे, कुछ गड़बड़ है क्या? तुम ये खा रहे हो, क्या गड़बड़ नहीं है? ये इससे कुछ गड़बड़ पेट में गड़बड़ कर देगा। तुम समझे नहीं क्या बोल रहा हो? समझ गया मैम। सो गाइस अभी तुम्हारा भाई जा रहा है पापड़ बनाने। मस्त वाला पापड़ बनेगा एकदम। अरे माँ कसम गन लेके आ गया बंदा। ओ भाई पापड़ दे दे, बन गया, बन गया। अरे बताओ ना, इधर इतनी बड़ी गन लेके कहाँ आ गए? बताओ जरा, रेडी हुआ क्या नहीं? गाइस गाइस पाकिस्तान के लिए रेडी है हम। खाली उड़ा भाई, देंगे। एक बार खाली इंडियन आर्मी बोल दे। इसी बात पे लाइक करके जाओ। रखो अंकल। सबसे पहले अपन क्या बनाएंगे सलीम भाई? अपना कलेजी। चलो बस बंद कर लो। तुम डालो। हो गया, चक्के देखो। बस वजन नहीं है वो। बस झटका लगेगा तो। लगाओ तुम। जाली पे ही बनाते ना फिर। कलेजी डाल दिए बनने के लिए। चलो सीट भाई पीस डालो। काय रे माकड तोंडाचा, काय पाहिजे तुला? अरे बादशाह उधर डालो जल्दी से। पटको एक एक पीस। अरे अरे मत मत बाबा, कचरा ओढ रहा पुरा। मजा देखो फिर। तो गाइस पहली कलेजी रेडी हो गई है, चटने लग गई। लो वाह एक नंबर ना। लवली लवली। थैंक यू सीड भाई। मस्त चटनी। तो गाइस रात में ये गैजेट अपने बहुत काम की चीज़ है। अभी इधर देखो, ब्लॉग बनाना भाई, क्या हो गया अभी तुमको? एक मिनट, ये देखो ये हो चुका है लाइट का कमाल। पकड़ो, अब दिख रहा है ना कुछ दमदार। हाँ ये हो गया भाई। लाइट तो करो इधर। हुई क्या, कोटा है ना, हो गया रहेगा।
तो गाइस अभी टाइम हो रहा है रात के 11:30 और भाई तंदूरी बनाया है, मत जलाओ यार उसको। और इधर देखो जो तंगड़ी खाने मजा आ रही है, एक नंबर। सीड भाई भी खा रहे अपने, ठंडा खा रहा है। क्यों ये लो खाओ ना, टाइम जा रहा मेरा। ये खाओ ना भाई। सब झूठ बोलता है भाई, इसका ब्लॉग देखा मत करो। अरे माँ, लेकिन एक नंबर मजा आ रही है। जो सोचे थे ना 1-2 हफ्ते से कि यहाँ जाके बॉन फायर करेंगे, तंदूरी वंदूरी बनाएंगे भाई, एक नंबर मजा आ रही है। और इधर आना वसूल हो गया। क्या बोलते सलीम भाई बाकी सब? बाकी सब मस्त है। अरे दिख क्यों नहीं रहा यार? वेस्ट इंडीज का बन गया क्या ऐसा लग रहा है? लाइट मारो तो। हाँ अब दिख रहा हूँ भाई, लाइट मारना पड़ेगा। सो गाइस अभी अपना चिकन खा के हो गया है और अभी बन रहे हैं पापड़। इधर पापड़ बन रहे, इधर लास्ट बची है प्लेट और अंकल मस्त खाना खा रहे बैठ के। अरे और पापड़ ला रहे। और टाइम तो देखो अभी अब भी बना के रख। 11:30। अभी खाना खाएंगे और बैठ के बातचीत करें। पापड़ भी रेडी हो गया भाई। क्या समीर भाई बैठ के क्या देख रहे? सबको कोल्ड ड्रिंक दो ना। पियेंगे क्या? हाँ भाई मेरे को 90। कितना? 90 बोले तो मेरे को 90। ओहो क्या गैस निकला हुआ। अच्छा हुआ जाते नहीं किया। अच्छा हिलाओ इसमें, थोड़ा पार्टी करो। नहीं भाई शॉर्ट हो जाएंगे। कितना उतना कम कितना बना है? चलिए मैं बस कर रहा मेरे पास थम्स अप यो बहुत है। हाँ कम से कम पी लेना ना बाद में। चलो चीयर्स करें। 3 से 4 साल बाद जा रहा हूँ मैं थम्स अप पीने के लिए। छोटा ला दो। अच्छा छोड़ दिया था ना तुमने? नहीं चलो Cheers, guys. Cheers. राइट। सो वेरी गुड मॉर्निंग गाइस। अभी टाइम हो रहा है सुबह के 9 बज रहे और मैं आपको बाहर का व्यू दिखाता हूँ और चाय पीने जा रहा हूँ बाहर। सलीम भाई गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। कैसी रही रात की नींद? रात की नींद अभी तक पूरी नहीं हुई है भाई। तुम्हारी आँख देखो कैसी सूजी सूजी दिख रही है। मेरे को रात को जल गया आँख। हाँ इधर देखो भाई को छाला आ गया। बहुत सिगड़ी के पास बैठा था जलाने के लिए। नज़ारा कितना ही खूबसूरत लग रहा है यार। इधर देखो। तो चलो फटाफट चाय पीता हूँ, फिर थोड़ी सी बातें करते हैं। फाइनली गाइस कैसा लग रहा है आपको वीडियो देख के मुझे कमेंट करके बताना। और सिनेमैटिक शॉट्स वगैरह जो भी मैंने आपको दिखाया होप आपको अच्छे लगे होंगे। और यहाँ का वेदर है ना देखो, अभी टाइम क्या हो रहा है? दोपहर के 2:45 और वेदर देखो कितना मस्त हो गया है। बादल भी गरज रहे, हो सकता है यहाँ पर बारिश हो। भाई साहब जो खूबसूरत हवा चल रही है ना, दिल एकदम खुश हो गया है। और यहाँ पे आना मतलब एकदम दिल को सुकून पहुँचाने जैसा था। और रात में ही हम लोग ने यहाँ पर बैठ के देखो बॉन फायर वगैरह किए थे, चिकन वगैरह। सो गाइज़ होप करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। और आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आपको पता है क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक करना है और एक कमेंट करके मुझे बताना है कि आपको क्या अच्छा लगा। जो भी चीज़ अच्छी लगी आप मुझे कमेंट करके बता दो। और इसी तरह बने रहें। और जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करो मेरे भाई लोग। क्या कर रहे हो तुम लोग? और इसी वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।